सारे लोग चाहते हैं कि अब हनुमान बेनीवाल मुख्यमंत्री बने, क्या कुछ कहोगे? बिल्कुल, पूरा प्रदेश चाहता है कि हनुमान बेनीवाल से मुख्यमंत्री बने। आप सब चाहते हो क्या? बहुत बड़ा कंपटीशन हमारे बीच था। जोधपुर में ये इस रैली के आयोजन की बात कर रहा था, सिकरवाड़े भी इस आयोजन की बात कर रहे थे, बीकानेर भी था। हमारा सौभाग्य है कि हनुमान जी ने हमें बीकानेर को ये मौका दिया ना। ये हनुमान जी ने जो स्थान चुना तो हमें मैसेज मिला था, तो पूरा जिला मतलब झूम उठा। आरएलपी का 7वां स्थापना दिवस और तैयारियां आप देख रहे होंगे, जहां पर हम अभी 10 बजे के करीब है, जहां पर कार्यकर्ताओं का तांता लगा हुआ है। देर रात भी यहां से एक भी हटने का नाम नहीं ले रहा। जो आ रहा है वो जुड़ रहा है। हमारे साथ कई सारे लोग हैं, लेकिन दो नाम जो मुझे बहुत अच्छे से याद है, एक जो बीकानेर से ही है, प्रभु दयाल जी है, जिनको नेताजी का मजबूत कंधा कहा जाता है। एक लादू जो कि हर आंदोलन में, हर संघर्ष में नेताजी के साथ रहे। तो और आप देख रहे होंगे बाकी सारे चेहरे, इनकी वजह से नेताजी को मजबूती मिलती है। तो कहीं ना कहीं ओवरऑल क्रेडिट तो सबको जाता है। तो हम बात शुरू करते हैं सरपंच जी से। क्या कुछ आप कहेंगे? ये 7वां स्थापना दिवस है, जहां पर एकदम कहेंगे कि इतिहास रचने के लिए आप लोग तैयार हैं। आरएलपी का इतना बड़ा एक तरीके से महोत्सव है आप लोगों के लिए कल। बहुत बड़ा, मतलब दीपावली से भी अच्छा लग रहा है हमें। मतलब कल जो रैली होगी ना, ये हनुमान जी ने जो स्थान चुना तो हमें मैसेज मिला था, तो पूरा जिला मतलब झूम उठा। पूरा बीकानेर जिला किसान पर झूम उठा गया। बहुत अच्छा किया है, बहुत अच्छा निर्णय लिया बीकानेर का। आपके कंधों पे ये पूरी जिम्मेदारी है? नहीं, जिम्मेदारी हमें कुछ नहीं है, नेताजी माती जिम्मेदारी हमें हमें तो खाली व्यवस्था करना। जो तमात आ गया या लादूराम आ गया, हम उसका स्वागत करने और सेवा करने लगे, व्यवस्था लगा कर रहे हैं। बाकी सब जो नेताजी की हमारी कुछ जिम्मेदारी है। क्या कुछ खास होने वाला है इस बार के स्थापना दिवस में? भीड़ कितनी क्या रहेगी? तैयारियां कैसी क्या चल रही हैं? भीड़ लमसम 5 लाख रहेगी। 5 लाख का रिकॉर्ड टूट जाएगा? 5 लाख रिकॉर्ड हो जाए, लेकिन जो इस रैली से ये महसूस हो गया, बीकानेर जिले में आने वाला प्रधान और प्रमुख आरएलपी का तय हो चुका है। देखिए, तो लगातार आप देख रहे होंगे बहुत सारे लोग हैं। हम लादू से बात करेंगे। क्या कुछ आप बताओगे? देर रात हो गई है, कार्यकर्ताओं का तांता जैसे जैसे लोग बढ़ रहे हैं जुड़ता ही चला जा रहा है। कल क्या कुछ खास रहने वाला है? देखिए, कल सबसे बड़ा तो मैं धन्यवाद दूंगा प्रदेश की उन तमाम जनता का जो अपने अपने साधनों से, केवल हनुमान बेनीवाल जी के एक ऐवान पे जो है अपने अपने साधनों से, अपने जेब से पैसे खर्च करके अपने पार्टी के उत्सव के लिए, पार्टी के स्थापना दिवस पर अपना कार्यक्रम मानकर जो है इस धूमधाम से कार्यक्रम के अंदर, इस ऐतिहासिक कार्यक्रम को सफल बनाने के लिए वो लोग दूर दराज से चलकर, किसान, नौजवान, महिला, बच्चे, सब लोग बीकानेर की धरा पर पधार रहे हैं। क्योंकि उन लोगों ने नेताजी के आदेश को, उनके एक आह्वान को उस प्रकार से दिल पे लेके स्वीकार किया कि कल का एक दिन जो है प्रदेश में एक नई सौगात लाएगा, पूरे देश में एक नया इतिहास लिखेगा। कल का एक दिन किसानों के हल के लिए, कल का एक दिन नौजवानों के भविष्य के लिए, कल का एक दिन महिलाओं की सुरक्षा के लिए, और कल का एक दिन हनुमान बेनीवाल जी के लिए, और कल का एक दिन अपनी इस घरेलू, अपनी जो किसान नौजवानों की पार्टी है उसके उज्जवल और बड़ी पार्टियों को जो है पछाड़ने के लिए इन लोगों ने जो है अपने अपने पैसों के दम से यहाँ बीकानेर पे आए। आप देखोगे कि रात की अभी 10-11 बजे तक बीकानेर के ये तमाम लोग और आसपास के इलाके से आए हुए लोग यहाँ सुरक्षा के रूप में हैं। और तमाम आप देखोगे कि एक 60-65 साल के हमारे पिता तुल्य बुजुर्ग सम्मानीय प्रभु दयाल जी गोदारा, आप देख सकते हो कि नौजवानों के अंदर जितना उत्साह, उससे ज्यादा उत्साह इन बुजुर्गों के अंदर है, जो इस पूरी रैली का और पूरे बीकानेर की जनता का नेतृत्व ये लोग कर रहे हैं। आप देखोगे कि कल की रैली के समापन के बाद में सबसे बड़ा धन्यवाद जाएगा इन तमाम इन पदाधिकारियों को, कार्यकर्ताओं को, पितातुल्य बुजुर्गों को और प्रदेश की जनता को जाएगा कि जिन्होंने केवल नेताजी के एक मैसेज पर इस कार्यक्रम को सफल बनाने के लिए वो लोग प्रदेश कार्यकारिणी को लेकर भी कुछ नई बातें निकल कर आने वाली है क्या? बिल्कुल, मैं आपको एक छोटा सा संकेत के रूप में कह दूंगा, कल का एक दिन किसानों से ज्यादा युवाओं के लिए होगा। क्योंकि बीकानेर के अंदर किसानों को लेकर लंबे समय से जो है किसान भी आक्रोश है, नौजवान भी आक्रोशित है। क्योंकि बीकानेर का जगह को चूज करना सबसे बड़ा ये था कि 2018 के अंदर बीकानेर के लोगों ने जो है नेताजी को बहुत बड़ा आशीर्वाद के रूप में यहाँ जन सैलाब उमड़ा था। उस जन सैलाब का रिकॉर्ड कल एक जन संगम के रूप में ये बीकानेर की धरती जो है तोड़ेगी। और जो जयपुर की रैली हुई थी, उस जयपुर की रैली के अंदर सबसे ज्यादा अगर भीड़ या सबसे ज्यादा अगर कोई आशीर्वाद देने के लिए उस हुंकार रैली में कोई शामिल हुआ था तो वो बीकानेर के लोग थे। और आज उसी बीकानेर की धारा को चूज किया है। और आप देखोगे कि कल घोषणाओं के रूप में युवाओं के लिए छात्र संगठन की घोषणा होगी,
युद्ध मोर्चा की घोषणा होगी और अनेक युवाओं को जो है नई सौगात मिलेगी, पदाधिकारी मिलेंगे और जो युवा पार्टी में जुड़ के एनर्जी के रूप में कार्य करना चाहते हैं उनको जो है नए पद मिलेंगे, वो अपना कार्य करेंगे। और यहाँ बीकानेर और आसपास के गंगानगर हनुमानगढ़ के अंदर जो एक नशे की प्रवृत्ति जो पनपती जा रही है, जो चिट्ठा, जो एमडी, स्मैक वगैरह जो नशे पनपते जा रहे हैं, उनके ऊपर रोकथाम के लिए एक नया मैसेज नेताजी इस बीकानेर की तरह से देगी। और किसानों के साथ जो अत्याचार किया जा रहा है, लंबे समय से किसानों की फसलें खराब हुई है, उन किसानों को भी एक नई सौगात एक मिलेगी। सवाल कि 2028 के चुनाव में मुख्यमंत्री की दावेदारी के लिए भी कई सारे लोग चाहते हैं कि अब हनुमान बेनीवाल मुख्यमंत्री बने, क्या कुछ कहोगे? बिल्कुल, पूरा प्रदेश चाहता है कि हनुमान बेनीवाल से मुख्यमंत्री बने। आप सब चाहते हो क्या? देखिए, सबसे बड़ा सवाल था जो मैंने पूछ लिया जब मुख्यमंत्री बनने की बात कही, तो यहाँ ताता देख लीजिए आप किस तरीके से, आवाज आप देख लीजिए, और लगातार आवाजें आपको सुनने को मिलती होंगी। और आज की आवाज इसलिए खास है कि कल 7वां स्थापना दिवस होने जा रहा है और उससे पहले की रात में भी हम हैं। और भी हम थोड़ी सी बात महिलाओं को लेकर कह लेते हैं, बात कर लेते हैं महिलाओं के लेकर क्या कुछ खास रहने वाला है। देखिए कि प्रदेश की जो अभी वर्तमान की सरकार है, भाजपा की सरकार, जो निरंकुशवादी और तानाशाही रवैये की सरकार है, और विपक्ष की मैं बात ही नहीं करना चाहूंगा क्योंकि राजस्थान के अंदर विपक्ष के रूप में अभी आरएलपी पार्टी है जो कल उत्सव मनाने जा रही है। महिलाओं के साथ हर आए दिन हर एक नई खबर, जब भी आप सुबह उठते हो, अखबार पढ़ते हो, काले अक्षरों के अंदर आप खबर पढ़ते हो कि महिलाओं के साथ अत्याचार हुआ, किसी नारी अबला के साथ बलात्कार दुष्कर्म हुआ, रहा बेटी लड़की के साथ किसी ने छेड़छाड़ की। हम ये चाहते हैं कि इस प्रदेश के अंदर एक ऐसा जो है सुरक्षा के रूप में एक ऐसा नया कानून बने और आरएलपी पार्टी अपनी तमाम प्रदेश की महिलाओं को अपनी बहन समझकर, अपनी बेटी समझकर उनकी सुरक्षा का काम करेगा। और एक नया महिला मोर्चों की जिम्मेवारी उन प्रदेश की तमाम उन महिलाओं को दी जाएगी जो महिलाएं पढ़ी लिखी है, जो महिलाएं आगे आके प्रदेश के अंदर जो है महिलाओं का नेतृत्व करना चाहती, उनको लेकर जो है एक संदेश दिया जाएगा, एक मैसेज दिया जाएगा और नए नए मोर्चे बने जाएंगे और एक ऐसा जो है मैसेज दिया जाएगा और एक ऐसा सरकार के ऊपर एक बहुत बड़ा जो है बल दिखाया जाएगा ताकि सरकार के अंदर और पूरे देश के अंदर एक खलबली मचे कि कल का दिन आखिर बीकानेर में हो क्या रहा है। ये तो हम कल ही देखेंगे कि खलबली किस तरह से मचती है। आप लोग कहाँ से आए? मैं थोड़ा सा ही पूछूंगी। मैं नागौर से आया हूँ। नागौर से आए? नागौर तो गढ़ है आरएलपी का, वहाँ क्या माहौल था? कितने लोग बोल रहे थे गाड़ियाँ तैयार हो रही हैं? हमारे गांव से हर विवाह, हर महिला सब आएंगे गांव से। मेरे गांव से 3000 है तो 1500 यहाँ आएंगे। आप लोग कहाँ से आए हो? नागौर से। नागौर से। और आप? स्वरूपरा, आप? बीकानेर। देखिए, हम कई लोगों से तो बात भी नहीं कर पाएंगे क्योंकि बहुत सारे यहाँ पर लोग हैं। आप कहाँ से हैं? शेरूना, डूंगरगढ़ विधानसभा। क्या माहौल लग रहा है? कितनी क्या भीड़ आने वाली है यहाँ पे? हाँ, 6-7 लाख लोग। 6-7 लाख? इस ग्राउंड में 6-7 लाख लोग आ जाएंगे? बिल्कुल बिल्कुल। अच्छा, एक सवाल है कि बिल्कुल कि बीकानेर की धरती को चुना गया है, स्थापना दिवस मनाया जाएगा 7वां, क्या कहोगे आप कि कल का दिन किस तरह से खास रहने वाला है? बहुत बड़ा कंपटीशन हमारे बीच था। जोधपुर में ये इस रैली के आयोजन की बात कर रहा था, सिकरवाड़े भी इस आयोजन की बात कर रहे थे, बीकानेर भी था। हमारा सौभाग्य है कि हनुमान जी ने हमें बीकानेर को ये मौका दिया कि हमारे संभाग बीकानेर, चूरू, गंगानगर, हनुमानगढ़ लाखों लोग तैयारियां कर चुके हैं। कल के लिए सब किसान इस दिवाली के रूप में कल के दिन छुट्टी मनाएंगे। पूरा ग्राउंड नहीं, आप पूरे ग्राउंड में जब सभा चल रही हो उस टाइम आप बाहर देखो पूरा बीकानेर भरा हुआ आपको नजर आएगा। ये लोगों का विश्वास है हनुमान बेनीवाल के प्रति, एक उम्मीद की किरण। जब इंसान की तरफ भगवान भी रूठ जाता है, राज रूठ जाता है, तब वो अगर कोई उम्मीद की किरण के रूप में किसी को देखता है, उसका नाम हनुमान बेनीवाल है। बिल्कुल। अक्सर मैं कहती हूँ कि किसानों के मसीहा, अक्सर मैं कहती हूँ कि न्याय ना मिले जहाँ, वहाँ हनुमान बेनीवाल को याद किया जाता है। तो वो तमाम बातें सही भी होती हैं मेरी, क्योंकि आज तक ऐसा नहीं हुआ है कि जहाँ हनुमान बेनीवाल जाते हो वहाँ न्याय ना मिला हो। तो कल क्या कुछ खास होगा, कितनी जो है घोषणाएं करी जाती हैं, युवाओं के क्या क्या तोहफे हैं दिवाली का एक तरीके से वो मिलने वाला है, सौगात होगी, क्या कुछ होगा वो हम आपको बताएंगे। लेकिन हम जैसे जैसे पीछे की ओर बढ़ेंगे वैसे वैसे हम ग्राउंड की ओर दिखाएंगे कि यहाँ ग्राउंड में जहाँ पर बताया जा रहा है कि लगातार आंकड़े बताए जा रहे हैं कि 6-7 लाख लोग आएंगे। और अभी हम जब बात करें तो देखिए कार्यकर्ताओं का तांता किस तरह से लगा हुआ है। और अभी भी समय की बात करें तो 10:30 बजे का समय है वो हो रहा है। ये तो देखने वाली बात होगी
कि कल क्या कुछ खास रहने वाला है और किस तरह से लोगों का जोश है वो दिखेगा। फिलहाल हम बीकानेर के जो राजस्थान पॉलिटेक्निकल कॉलेज है उसके ग्राउंड में है। क्या कुछ खास होगा वो तो हम कल देखेंगे। तब तक के लिए आप बने रहिए हमारे चैनल द खटक के साथ हर छोटे से बड़े अपडेट के लिए। मैं भूमि, शुक्रिया।